नहीं है, तो इसीलिए मैं घर में जो अवेलेबल होता है उसको ही लेके कर फटाफट कवर कर लेना है। नाउ ये ब्लैंकेट को आप ऐसे ओपन करो और रनिंग नोज़ के साथ अगर आपको कफ की प्रॉब्लम है देन आपको मैं एक काढ़ा बताती हूँ जिसको एक्चुअली आप पी सकते हो। ओके, सो एक बर्तन में ऐसा 1 लीटर अराउंड पानी लीजिए। एक प्लेट में मैंने यहाँ पे कुछ मिश्रीज, पाम कैंडीज़, राइट, नॉर्मल कैंडीज़ नहीं है, पाम कैंडीज़ है। सो इसको क्या करना है, आप पहले इसको जो बर्तन में पानी है उसको आप गैस ऑन कर दीजिए, राइट। बे लीव्स को डाल दीजिए इसमें। नाउ ये जो पाम कैंडीज़ मैंने रखा हुआ है मिश्री, इसको डाल देते हैं। ये अदरक को और ये जो काली मिर्च है इसको हम लोग कूट के डालेंगे एंड इसको डाल देना, राइट।